ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں آپ کا میزبان انصار عزیز ندوی اور آپ میرے ساتھ دیکھ رہے ہیں سیدھی بات. ناظرین آج میں جس موضوع کو لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوں اس سے تو آپ لوگ بخوبی واقف ہیں. وہ جنوری مہینے کی 8ویں تاریخ تھی اور سال 2016 اور صبح کے اخبارات میں بنگلور کے معروف و مشہور عالم دین مولانا انظر شاہ قاسمی کی گرفتاری کی خبر نے سب کے ہوش اڑا دیے تھے. آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ اس وقت بھی میں نے سیدھی بات کہی تھی اور ہزاروں لوگوں نے اس کو دیکھا بھی تھا. گرفتاری کی خبر نے جہاں ہزاروں لوگوں کو مغموم کیا وہیں تحقیقی ایجنسیوں کی جانب سے کی گئی اس کاروائی پر پہلے دن سے ہی شک تھا کہ یہ عصبیت والی کاروائی کا نتیجہ تھا کہ مولانا کو گرفتار کیا گیا تھا اور ان کی لنک ممنوع دہشت گرد تنظیم القاعدہ سے جوڑ دیا گیا تھا. اور پھر ہمیشہ کی طرح ہندوتوا کی ترجمانی کرنے والا میڈیا صبح سے شام تک اس گرفتاری کو لے کر اتنا چلایا جس کی کوئی انتہا نہیں تھی. اور اب جب ان کی رہائی ہوئی اور جب عدالت میں تحقیقی ایجنسی کے افسران اپنے الزامات ثابت کرنے میں ناکام ثابت ہوئے بلکہ جب کیس سے ہی ڈسچارج کر دیا تو ان تمام کے تمام میڈیا کو سانپ سن گیا ہے. بہرکیف مولانا کی گرفتاری کے بعد کس میڈیا نے کیا کہا اور کس اخبار نے کیا لکھا اس کی تفصیلات میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. مگر آئیے پہلے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ آخر مولانا انظر شاہ صاحب کو کیوں کر نشانہ بنایا گیا تھا. گرفتاری کے بعد شہر بنگلور میں کئی قسم کی چیمگوئیاں رہی کہ مولانا موصوف چونکہ اپنے بیانات میں بڑے بڑے سیاسی لیڈران کے خلاف بھی بولتے تھے لہذا ان کا ابھی اس میں ہاتھ ہو سکتا ہے. اور مولانا کے زیادہ تر بیانات جواب در جواب ہی ہوتے اور فقہی مسائل سے لے کر عقائد تک میں مناظرے اسلام کہلائے جاتے تو ظاہر سی بات ہے کہ فکری و مسلکی اختلافات رکھنے والوں کی تعداد بھی ہوگی. ساؤتھ انڈیا میں بالخصوص کرناٹک، تمل ناڈو، آندھرا پردیش اور کیرلا میں مولانا اپنے بیانات کو لے کر بہت زیادہ مشہور تھے بلکہ ہیں. انڈین ایکسپریس نے گرفتاری کے بعد مولانا پر مختلف قسم کے الزامات عائد کرتے ہوئے ایک لمبی تحریر میں لکھتا ہے کہ سال 2012 میں مولانا پر بنگلور میں اس لیے کیس درج ہوا تھا کہ وہ نفرت بھرے بیانات کو ریکارڈ کر کے اپنے کیسٹ فروخت کیا کرتے تھے مگر وہ گرفتار نہیں کیے گئے. سال 2012 میں میڈیا اور تحقیقی ایجنسیوں کے پاس مولانا موصوف کا نام اس وقت آیا جب وہ بنگلور اور ہبلی کے مضافاتی علاقوں کے علاوہ کرناٹک، مہاراشٹر اور آندھرا پردیش سے جملہ 14 نوجوانوں کو لشکر طیبہ جیسے ممنوع تنظیم سے رابطہ ہونے کی وجہ سے گرفتار کیا گیا تھا. اخبار نے یہ بھی لکھا ہے کہ محبوب باگلکوٹ، شعیب احمد مرزا، واحد حسین، عبیداللہ بہادر اور محمد صادق لشکر نامی گرفتار ملزمان نے اپنی تحقیقات کے دوران مولانا موصوف کا نام لے کر کہا تھا کہ وہ ان کے بیانات سے متاثر ہوئے تھے. اخبار نے نورانی مسجد چھوڑ کر مکہ مسجد میں امامت کرنے اور پھر وہاں بیانات دینے کی بات لکھتے ہوئے آگے لکھتا ہے اور کہتا ہے کہ سال 2014 کے اپریل کے مہینے میں مولانا موصوف نے مدھیہ پردیش کے رتلام علاقے میں کچھ نوجوانوں کو داعش جیسی تنظیم سے جڑنے کے لیے ابھارا تھا اور منصوبہ بنایا تھا. اس سے پہلے سال 2012 میں بھی مولانا کے خلاف تلک نگر پولیس تھانے میں نفرت انگیز بیانات کا الزام لگا کر شکایت درج کرائی گئی تھی مگر گرفتاری نہیں ہوئی. اخبار مختلف قسم کے الزامات عائد کرتے ہوئے ایک دوسرے ملزمان کی لنک کو جوڑتے ہوئے آگے لکھتا ہے کہ دہلی پولیس اسپیشل سیل نے گزشتہ ماہ یعنی سال 2016 جنوری کی بات ہے کہ مولانا عبد الرحمن کو گرفتار کر کے القاعدہ نیٹ ورک کا بھانڈا پھوڑا تھا اور اس میں عاصم عمر نامی شخص کی گرفتاری کے بعد مولانا عبد الرحمن کی گرفتاری اسی کے کہنے پر ہوئی تھی. عبد الرحمن طلحہ رحمان کا بھائی ہے جو کلکتہ کے یو ایس کونسلیٹ پر ہوئے حملے کا ملزم ہے.
उसने गिरफ्तारी के बाद बयान दिया था कि वो बेंगलुर में मौलाना मौसूफ के घर कुछ दिन बसेरा किया था और वो भी गिरफ्तारी के कुछ ही दिन कबल। बज़्म कासमी के नाम से चलाए जाने वाले ट्रस्ट का नाम लेते हुए अखबार ने मौलाना के किराए का मकान लेने और जामिया मस्जिद इलियास नगर में मुकीम पजीर होने की तफसीलात भी इकट्ठा किया है, जबकि आखिर में लिखता है कि मौलाना मौसूफ एक सच बोलने के लिए बहुत ही मशहूर आलमी दीन हैं और वो सऊदी मौक़ रखने वाले अहल हदीस और सलफियों के खिलाफ बोलने के लिए सबसे ज़्यादा पहचाने जाते हैं। नाज़रीन, इतना सब तफसीलात लिखकर बास चीज़ों के अलावा सिर्फ इल्ज़ामात आयद करने वाला ये अखबार अब मौलाना के बाइज्जत बरी होने और केस के डिस्चार्ज करने के बाद अदालत की उस फैसले की कापी को लेकर क्या शाये करेगा। गिरफ्तारी के फौरी बाद अलग अलग लोगों से बयानात को लेकर मदारिस उलमा और मुसलमानों के ख़िलाफ़ जहर उगलने वाले इन अखबारात को रिहाई के बाद सांप सूंघ जाता है। नाज़रीन, मुझे यहाँ रुकने की इजाज़त दे, ब्रेक के उस पार कुछ और ज़रूरी हकायक हैं। قُلْ هَذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ عَلَى بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ। नाज़रीन, इस्तकबाल है सीधी बात की अनोखी महफिल में। नाज़रीन, ये असबियत रखने वाला मीडिया किसी मुसलमान के गिरफ़्तार होने और उसमें भी किसी मदरसे के फारिग़ मस्जिद के इमाम या फिर चेहरे बुशरे पर दाढ़ी देखता है तो उनका इतना पारा चढ़ जाता है और ऐसी बकवास और इल्ज़ामात की बौछार कर देते हैं कि जैसे पूरी दुनिया में तबाही सिर्फ यही लोग मचा रहे हैं, जबकि गुज़्त कई दहाइयों से इस कौम को जालिम कहकर पूरी दुनिया में इस कौम के नौजवान हर दिन हजारों की तादाद में मर रहे हैं और खुद मजलूम है, अपनी जमीन छोड़ने पर मजबूर है। बहरकैफ नाज़रीन, वो अलग उनवान है, फिर किसी मौके पर उस पर आपसे गुफ्तगू करूंगा। अब मैं यहां कुछ न्यूज वीडियोस आपके लिए लेकर के आया हूं। ये वीडियो न्यूज वो चैनल के हैं जो मौलाना की गिरफ्तारी के बाद खूब चिल्ला है। आप इसको थोड़ा सुनिए, उसके बाद फिर मैं उस पर तबसरा करता हूं। एक बार फिर दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने इंडियन अलकायदा के एक कमांडर को गिरफ्तार किया है। इस बार सेल ने बेंगलोर से एक मौलवी को गिरफ्तार किया है जो मस्जिदों में तकरीर दिया करता था। स्पेशल सेल का दावा है कि इंडियन अलकायदा के चौथे सदस्य की गिरफ्तारी के साथ ही उन्होंने भारत में अलकायदा के मॉड्यूल को ध्वस्त कर दिया। नाम अंजर शाह, काम स्लीपर सेल का कमांडर, पहचान अलकायदा। दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल ने बेंगलोर से जब इस शख्स को गिरफ्तार किया तो अच्छे अच्छों के होश उड़ गए। नहीं तो ये शख्स किराए पर चंद महीनों के लिए कहीं कमरा किराए पर लेकर गुपचुप तरीके से रहता था, न ही इसकी पहचान किसी रहस्यमयी नौकरी पेशा के तौर पर थी, बल्कि अंजर शाह की पहचान एक धर्म गुरु के तौर पर थी। बतौर मुस्लिम धर्मगुरु अंजर शाह को देश के कई हिस्सों में उपदेश देने के लिए बुलाया जाता था। अंजर शाह के कई वीडियो YouTube पर हैं, जिनमें ये शख्स किसी मौलवी की तरह इस्लाम की आयतें सुनाता है और सैकड़ों लोग इत्मीनान से सुनते हैं। दिल्ली पुलिस के दावों की माने तो मजहबी तकरीर सुनाना असल में महज इसके लिए एक ढोंग है। असल में अंजर शाह अलकायदा के स्लीपर सेल का कमांडर है, देश में जहां तहां फैल। नमस्कार, आप देख रहे हैं आज तक, आपके साथ मैं हूं सईद अंसारी। भारत में अलकायदा के खतरनाक प्लान का एक बार फिर से खुलासा हुआ है और इस बार दिल्ली पुलिस ने बेंगलुरु से एक मौलवी को गिरफ्तार किया है। एक ऐसा मौलवी जो केवल बेंगलुरु या कर्नाटक ही नहीं बल्कि देश के कई सारे हिस्सों में अपने धार्मिक प्रवचनों के लिए मशहूर था। दिल्ली पुलिस का दावा है कि ये मौलवी अलकायदा के स्लीपर सेल का कमांडर है।
दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल को ये लगता है कि इस कथित कमांडर से पूछताछ के बाद आतंकवादियों की साजिश से जुड़े कई सारे अहम खुलासे हो सकते हैं। यूएस का जो मॉड्यूल था ये इसकी एग्जिस्टेंस आई है 2014 के एंड में। उसके बाद जैसी जानकारी हम लोगों को मिली तो मोहम्मद आसिफ को गिरफ्तार किया गया, उसके बाद अब्दुल रहमान को कटक से गिरफ्तार किया गया। मोहम्मद आसिफ संभल का रहने वाला है। गिरफ्तारी के बाद जब पूछताछ हुई मोहम्मद आसिफ से और अब्दुल रहमान से, तब ये सैयद अंजर शाह को बेंगलोर से गिरफ्तार किया गया। मुख्य जो रोल था वो फैसिलिटेटर का था। दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने बेंगलुरु से अलकायदा से जुड़े होने के आरोप में मदरसा के एक टीचर को गिरफ्तार किया है। एक दिन पहले बेंगलुरु में गिरफ्तारी के बाद मौलाना अंजार शाह नाम के इस मदरसा टीचर को दिल्ली लाया गया है और अब ये दिल्ली पुलिस की स्पेशल कस्टडी में है। आरोप है कि ये भारत में अलकायदा के लिए भर्ती का काम करता था। इसने अलकायदा में शामिल होने के लिए हैदराबाद के एक युवक को भी विदेश भेजा था। पिछले दिनों भारत में अलकायदा की विंग के खुलासे के बाद से ही अंजार शाह पर नजर रखी जा रही थी। नाज़रीन, सुना आपने इन वीडियोस को और असबियत रखने वाले एंकर्स और स्क्रिप्ट तैयार करने वाले एडिटर्स को, न्यूज़ की बैकग्राउंड को देखा आपने, किस तरह इश्तियाल पैदा करने और एक मखसूस कौम को बदनाम करने के लिए एंकर्स की, एडिटर्स की, बैकवाइस डायरेक्टर्स की टीम काम करती है। इस तरह बकवास और तहकीक से पहले झूठ बोलने वाले मीडिया ही का नतीजा है कि आज पूरे आलम में मुसलमानों को बदनाम करने और बिलखसूस उलमा तबके को बदनाम करने के लिए लॉबी चलाई जा रही है। जिन लोगों ने इतना सब कहा, आज जब 19 महीने जेल की सोहबतें झेलकर तमाम तर इल्जाम से बरी होकर रिहा हुए, तो उन लोगों के जबान पर ताले पड़े हुए हैं। बेगुनाह कहने के लिए उनकी जबान गुंग हो चुके हैं, उनके कलम के निप टूट चुके हैं। खैर, इनके पीछे तो कॉरपोरेट लेवल की कंपनियां और असबीय जहन रखने वाले अजहान काम कर रहे हैं, तो उनसे शिकायत करके कोई फायदा भी नहीं है। अब सवाल उन तहकीकी एजेंसियों पर भी उठता है जो इस तरह अचानक किसी को भी गिरफ्तार करते हैं और फिर आखिर में अदालत में बेकसूर साबित हो जाते हैं वो लोग। गुज़श्ता एक दो सालों के वक्फे के दौरान ऐसे कितने नौजवान हैं जो बरी हुए, कितने बेकसूर मुस्लिम नौजवान हैं जिन पर घिनौने इल्जाम लगाए मगर वो बेकसूर होकर जेल से निकले। अभी हालिया एक दो साल के दरमियान की ताजा मिसालें ले लीजिए। नाकर्दा गुनाहों की सजा भुगतने वाला बेकसूर तालीम याफ्ता मुस्लिम नौजवान मिर्जा हिमायत बेग, जिसे महाराष्ट्र ATS ने जर्मन बेकरी बम धमाके मामले में मास्टरमाइंड कहा था, जिसको पूना सेशन अदालत ने 5 मरतबा फांसी और 5 मरतबा उम्र कैद सुनाई थी। बिलाखिर जमीयत उलमाए महाराष्ट्र के सदर मौलाना नदीम सिद्दीकी और उनकी टीम की जद्दोजहद के बदौलत 14 मामलात में वो बाइज्जत बरी निकले। मुंबई 5 मुस्लिम नौजवान इरफान सैयद, नजीब बक्काली, फैरोज घासवाला, मोहम्मद अली चंपा, इमरान अंसारी, ये 2 फरवरी 2016 को रिहा हुए, उन पर भी दहशतगर्दाना इल्जाम लगाए गए। जंगली महाराज रोड सिलसिलावार बम धमाकों के मुलजिम काशिफ बयाबानी औरंगाबाद को जमानत पर रिहाई मिली। गुजरात हाईकोर्ट से पूना के तहत गिरफ्तार शुदा मौलाना अब्दुल कवी हैदराबाद की रिहाई सितंबर 2014 में हुई, 14 साल रहे जेल। इसी तरह सैयद किरमानी अब्दुल कादिर जेलानी हैदराबाद की रिहाई अक्टूबर 2015 में अमल में आई। शोलापुर धमाका मामले के 13 मुलजमीन अनवर हुसैन, मंसूर शेख, मुदस्सिर सैयद, गुलाम शेख, मोहम्मद इब्राहिम, इमाम नद्दाफ, मुबीन शेख, जब्बार शेख, महबूब उफदौला, अब्दुल हमीद मुल्ला, याकूब सौदागर, फारूक तैयब, रहमान शेख की बाइज्जत रिहाई 24 फरवरी 2015 को अमल में आई। असलहा जब्ती मामले में आसामी बेकसूर नौजवान जमाल हुसैन की सितंबर
2015 में जमानत पर रिहाई अमल में आई। गुलबर्गा के 5 उलमाए किराम हाफिज मोहम्मद असद, मौलाना अब्दुल गफ्फार, हाफिज सुहेल अहमद, मौलाना मिट्टू पटेल की गुलबर्गा सेंट्रल जेल से रिहाई का फैसला अक्टूबर 2015 को अमल में आया। नाज़रीन, इसके अलावा और भी कई तफसीलात हैं, लेकिन वक्त मुझे इसकी तफसीलात में जाने की इजाज़त नहीं दे रहा। और मुल्क के मुख्तलिफ रियासतों में निचली और बड़ी अदालत में दर्ज मामलात की फहरिस्त पर नज़र की जाए तो 600 से ज़ायद ऐसे मामलात हैं जिसमें मुस्लिम बेकसूर नौजवानों को गिरफ्तार किया गया है। यहाँ भी यही उम्मीद हमको लगाना चाहिए कि जिन पर मुकदमा दर्ज किए गए हैं वो यहाँ भी बेकसूर साबित होकर रिहा होंगे। नाज़रीन, मुझे यहाँ एक मिनट रुकने की इजाज़त दें, एक लम्हे के लिए रुकने की इजाज़त दें। और जमीयत उलमाए हिंद के तमाम उलमाए किराम को, उनसे वाबस्ता अराकीन और कारकुनान को, मौलाना नदीम सिद्दीकी और जनाब गुलजार आज़मी साहब को हर रियासत के जिम्मेदारान की खिदमत में मुबारकबादी पेश करने की इजाज़त दें कि ये वो तंजीमें हैं जब जब भी साथ देना पड़ा, जब सब साथ छोड़ जाते हैं तो ये लोग अपना सब कुछ दाव पर लगा कर उनको कानूनी इमदाद फराहम करते हैं। जब पूरा खानदान ऐसे अफराद को छोड़ जाता है, उनका नाम तक लेने को लोग कतराते हैं, ऐसों के नंबरात अपने मोबाइल से इस वजह से डिलीट कर देते हैं कि पता नहीं कौन सी आफत आ जाए, ऐसे मौके पर ये जमीयत ही के जवान के साथ, ये जमीयत ही है जो उनके साथ खड़ी हो जाती है। और आपको लगता होगा कि ये बहुत ही आसान है, नहीं, इतना आसान नहीं है जितना आसान हम समझ रहे हैं। एक बार मैं मौलाना नदीम सिद्दीकी साहब सदर जमीयत महाराष्ट्र से बात कर रहा था, शायद रत्नागिरी की बात है, कि उन्होंने साफ कहा था कि अजीज, ये इतना आसान नहीं है, कई बार हम पर जानलेवा हमले हो चुके हैं और हर बार अल्लाह ने हिफाजत की। एक बार कार इस तरह पलटा खा गई थी कि देखने वाले महसूस करेंगे कि कोई बचा ही नहीं, मगर सिवाय ड्राइवर को थोड़ी बहुत चोटें पहुंचने के सबके सब महफूज थे। सुना आपने नाज़रीन, भर के नाज़रीन, मुझे यहाँ एक और ब्रेक की इजाजत दें, ब्रेक के पार कुछ और हकायक। قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. नाज़रीन, क्या क्या सुनाया जाए, क्या क्या दिखाया जाए। मैं ब्रेक से पहले जिन लोगों के नाम लिए, उनकी गिरफ्तारी के मौके पर भी इस मीडिया ने ऐसी ही हंगामा मचाया था, ना जाने क्या क्या कहा था। जाकर देखिए आपको न्यूज़, वो वीडियो न्यूज़ और वो खबरें जो प्रिंट हुई सब मिलेंगे आपको गूगल में। मगर ये लोग बेगुनाह होकर भी जेल की सहूबतें झेलकर बेगुनाह साबित होकर रिहा होकर आए तो ये खबर उनके लिए हंगामा खैज नहीं होती। मीडिया और हुकूमत तो खैर उनसे क्या शिकवा और उनसे क्या लेना देना इन बातों से। मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि जब बेकसूर साबित होकर ऐसे लोग जेल से बाहर आते हैं, उनके अपने और रिश्तेदार तब भी उनसे दूरी बनाए हुए होते हैं। महल्ले में बदनामी का दाग लिए ऐसे नौजवान जब महल्ले और बस्ती से गुजरते होंगे, चुपती हुई आंखें और लब ही लब कुछ ना कुछ बकवास करने वाले लब को देखते और महसूस करते होंगे तो सोचिए उन नौजवानों पर क्या गुजरती होगी। अपने पराए सब उनके लिए अजनबी बन जाते हैं। हुकूमत से, तहकीकी एजेंसियों से इस नाइंसाफी के खिलाफ पूछना तो दूर की बात, हमारी बेहसी ऐसी कि जुल्म के खिलाफ हमारे लब तक नहीं खुलते। मौलाना अंजर शाह साहब की गिरफ्तारी के बाद देखिए, गैरों के अखबार तो गैर ठहरे, अपने अखबारात ने भी खुल्लम खुल्ला इल्जाम की लंबी कतार खड़ी कर दी थी। मौलाना अब्दुल कयूम साहब ने जेल से रिहाई के बाद जो किताब लिखी, वो पढ़िए और महसूस कीजिए कि किस कदर जहन्नमजार लम्हात से गुजर कर ऐसे लोग वापस लौटते हैं। ऐसे लोगों के लिए हमारे पास दिलासे के दो बोल भी नहीं होते,
कितने बेहिस हैं हम लोग, इसके बावजूद हम लीडर हैं अपने कौम के। नाज़रीन, साफ बात यह है कि आप और मैं, हम में से हर कोई अब इस दुनिया का मतलब ही बन चुका है। मुझे कहने दें और शिकायत करने दें, मुझे शिकायत है आपकी बेहसी पर, मुझे शिकायत है आपकी खामोशी पर, मुझे शिकायत है आपके जानकर भी अनजान बनने पर, मुझे शिकायत है इस मोहल्ले वालों से जो ऐसे लोगों से मुंह मोड़ लेते हैं, मुझे शिकायत है ऐसी कौम से जिस पर लिसानी खानदानी असबियत गालिब आ जाती है और ऐसे नौजवानों की बेबसी और लाचारी पर रहम नहीं करते और उनको एक बार तन्हाई में मरने के बाद अब माशरे और समाज में मरने के लिए छोड़ देते हैं, ऐसी बातों से मुझे शिकायत है आपसे। मुझे सलाम करने दीजिए जमीयत के उन सुदूरों को जो उम्मत का दर्द लिए न सिर्फ कैद में बंद नौजवानों की वकालत का बार उठाते हैं बल्कि हर ईद और खुशी के मौके पर उनके घर तक खुशियां बांटने चले जाते हैं। औलाद हो तो औलाद के पढ़ाई का नज्म करते हैं, घर में माहाना राशन का नज्म, बीमारी के अखराजात, बूढ़े माँ बाप हो तो उनको दिलासा देकर उनके हर मसले को हल करने की जद्दोजहद। वाकई ये तंजीम सलाम करने के काबिल है। नाज़रीन, मौलाना अंजर कासमी साहब बाइज्जत बरी हो गए। आज या कल न जाने ये सीधी बात आप तक पहुंचते पहुंचते मौलाना मौसूफ अपने घर भी पहुंच चुके होंगे। लोग इस्तकबाल के लिए तैयार हैं और शायद इस्तकबाल हो भी चुका होगा, मगर मेरा सवाल आपसे है, क्या हम इसी पर इक्तिफा कर लेंगे? क्या जुल्म के खिलाफ एहतजाज करने की हमारे अंदर सख्त नहीं है? क्यों नहीं हम अब तक बेकसूर साबित होने वालों की लम्हाती जिंदगी को जो उन लोगों ने जेल में काटे उसको सामने लाकर मीडिया के सामने क्यों नहीं लाते? या फिर जो कोशिश करते हैं उनका साथ आप लोग क्यों नहीं देते? क्या आप ये समझते हैं कि मस्जिद के लिए चंदा देना, मदारिस में कुछ तलबा की किफालत की जिम्मेदारी उठा लेना ही काफी है? नहीं, जहां यह आपकी जिम्मेदारी है वहीं जुल्म के खिलाफ आवाज उठाने वालों की हर तरह से मदद करना भी आपकी जिम्मेदारी है। इस वक्त बातिल पूरी दुनिया के मीडिया पर कब्जा कर चुका है, हर एक को खरीदा जा चुका है या फिर उसका जहन वॉश कर चुका है। हर दिन खरबों रुपए सिर्फ झूठ बोलने के लिए खर्च किए जा रहे हैं। मेरी बात कान खोलकर दोबारा सुन ले, हर दिन हर लम्हा झूठ बोलने के लिए खरबों रुपए सर्फ किए जा रहे हैं और उनके हर झूठ में मुसलमान और इस्लाम शामिल है। मुसलमान और इस्लाम को बदनाम करने के लिए जब बातिल हर लम्हे करोड़ों रुपए खर्च कर सकता है तो ये कौम जो अपने आप को सच्ची मानती है वो एक चैनल नहीं खोल सकती। चैनल दूर की बात, कुछ मीडिया अपने अपने मकाम पर काम कर रहे हैं तो उनको तकवियत नहीं दे सकती तो फिर ऐसी कौम से आपको क्या उम्मीद लगा सकते हैं और क्या उम्मीद लगा पाए? बातिल ताकतें बड़े बड़े कैमरा और नए टेक्नोलॉजी के साथ हमारे घरों में घुसकर, हमारे मुल्कों में, हमारे भेस और देश में घुसकर, हमारे कॉलोनी और नुक्कड़, हमारे फोन टैब और कंप्यूटर में घुसकर हमें बदनाम करके हमारा मुंह चिढ़ा रहा है। और मैं अभी तक इस चक्कर में पड़ा हूं कि भाई ये तस्वीर कशी करना, ये वीडियोग्राफी करना जायज है कि नाजायज है? नाज़रीन, मुझे आप लोगों से सीधी बात कहने की इजाजत दें, अगर हम अब भी मीडिया की अहमियत को नहीं समझा तो ये झूठ बोलने वाले एंकर्स, ये झूठी खबर को हंगामा खैज बनाने वाले सब एडिटर्स, बैकग्राउंड म्यूजिक देकर खबर को मजीद लजीज और लचकदार बनाने वाले ये वीडियो एडिटर्स, मास मीडिया को अपने घर की लौंडी बनाकर कार्टून के जरिए इस्लाम और मुसलमानों की छवि को दागदार करने वाले एडिटर्स हमारी नस्लों से एक दिन ईमान छीन कर ही दम लेंगे। नाज़रीन, मुझे माफ़ फरमाएं मगर यह हकीकत है। मौलाना अंजर शाह, कासमी साहब तो आप लोगों की दुआ से रिहा हुए और उनके साथ कई लोग भी, मगर बेकसूरों के चेहरे बता बता कर बदनाम करने वाले इस मीडिया को आप कैसे जवाब देंगे? वो तो भला हो कि आज भी मुल्क हिंद में अदालती निज़ाम अपने असलियत और पहचान नहीं खोया है,
फिरका परस्तों की लाख चाहने के बावजूद अक्सर फैसलों को खैर मकदम किया जा रहा है, मगर जो लोग हिंदुस्तान की तारीख को मस्क करने का पूरा मंसूबा बना चुके हैं और मीडिया पूरी तरह तैयार बैठा है, तो ऐसे में मेरा और आपका किरदार क्या होना चाहिए? जरूर सोचिए, अगर कोई बात समझ में आए तो मुझे भी बताइए। जी हाँ नाज़रीन। قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. नाज़रीन वक्त हो चला है। साफ और सीधी बात यह है कि मुझे और आपको अपनी बेहिसी ख़त्म करनी होगी। दोपहर 12 बजे उठकर अंगड़ाइयाँ लेते हुए टीवी ऑन करके कुछ खबरें देखकर दिन का आगाज़ करने वालों को समझना होगा कि दिन का आगाज़ सुबह की अजान के साथ होता है। तब जाकर समाज और माशरे की तई कुछ हमदर्दी पैदा हो सकती है। बसूरत देगर मीडिया जो दिखाएगा उसी पर ईमान रखकर एक दिन खुद अपनी नस्लों को ईमान से दूर करने की नौबत आएगी। अल्लाह मेरी और आपकी और आने वाली नस्लों की हिफाजत फरमाए। नाज़िन चलते चलते शायर अख्तर शीरानी की ज़बानी ये गुनगुनाने दीजिए कि ऐ इश्क न छेड़ आ के हमें, हम भूले हुओं को याद न कर, पहले ही बहुत नाशाद हैं हम तो और हमें नाशाद न कर। किस्मत का सितम ही कम नहीं कुछ, ये ताज़ा सितम ईजाद न कर, यूँ जुल्म न कर बेदाद न कर, ऐ इश्क हमें बर्बाद न कर। जिस दिन से मिले हैं दोनों का सब चैन गया, आराम गया, चेहरों से बहारे सुबह गई, आँखों से फरोग शाम गया, हाथों से खुशी का जाम छुटा, होठों से हंसी का नाम गया, गमगी न बना नाशाद न कर, ऐ इश्क हमें बर्बाद न कर। रातों को उठकर रोते हैं, रो रो के दुआएं करते हैं, आँखों में तसव्वुर दिल में खलिश सर धुनते हैं, आहें भरते हैं, ऐ इश्क ये कैसा रोग लगा, जीते हैं न जालिम मरते हैं, ये जुल्म तो आए जल्लाद न कर, ऐ इश्क हमें बर्बाद न कर, ऐ इश्क हमें बर्बाद न कर। नाज़रीन इजाज़त, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।